Here is our another great leader. I value him, respect him, love him. He looks very young. I don't know his age. Always he smiles and enjoys. In all the camps I see with his better half, she's a great lady. And I think most of the time they travel together by profession, as you know, already mentioned, a medical doctor, allopathy. I know that he has built a big network. All of you are aware of Dr. J.S. Parwana from Punjab. He has a great team, great leadership, and huge network. I see almost many days in a month he travels as a speaker of the company. That itself shows his commitment to DXN networking. That itself shows his willingness to lend and support his knowledge, expertise and training. Please put up all your selves. I have thrown my selves into the ditch after coming to Agra. I have 7 selves, including international mobile. I don't want anybody to disturb, and people have spent a lot of their time and energy and money to come here. They must make use of this session, best of this session. Please, put up all your cells or keep the cells in your room. I don't want it to be in a vibration session also, small. You keep it there. I don't bother. Whenever I go for training, I never carry mobile with me. So please help to see that your leaders, your colleagues, your partners are not disturbed. So, Dr. J.S. Parwana, as you know, one of our valued leaders, and route goes through Dr. Ranjan, the duplication. Again, that route. Lot of good people, values have been duplicated. We value them, and he is a great trainer. He has a tremendous knowledge on networking, and I didn't want him to talk. We have a lot of doctor networkers. Professionalism they have shown in networking. I know that Dr. Parwana always talks about product or Ganoderma or health or DC or whatever it may be. I was asking him, I don't want you to talk on the products. Give me a topic on which you want to talk. It is your choice on network. Immediately, spontaneously he told me, value some dreams in DXN network marketing. I don't think you can have any better personality than Dr. Parwana. As a senior diamond who has achieved a lot of credentials in DXN networking to talk about the values of dreams in DXN than anybody else. Mitchell. I proudly invite Dr. J.S. Parwana to the stage to give a talk on values of dreams in DXN networking. Give me a big hand! Thank you.
That can happen only in the action, nowhere else. Singer, I was not knowing. Somebody was referring to me. Dr. Parwana ji is a great singer, sahab. Aapne hi bataya. Parwana ji hai. I think there is. I know that he is doing one. We are going to talk of dreams. Or are we going to sing dreams? तेरे मेरे सपने अब एक रंग हैं ओ जहां भी ले जाए राहे हम संग हैं ओ तेरे मेरे सपने अब एक रंग हैं इतनी बातें सुनते हैं सपनों की पर क्या हम उसपे कुछ असर से असर भी उसे देते हैं उसे? Do we learn anything from such songs? कि ये क्या मतलब क्या सपने का? मैं एनी मामा पापा का वो नामुमकिन सपना जो सच हुआ है मैं उनके दिल की धड़कन हूँ जिसे वो सुन नहीं सकते मैं उनकी पहचान हूँ उनकी आवाज हूं हमारी एक छोटी सी दुनिया है सिर्फ तीनों की लेकिन मैं आसमान को छूना चाहती हूं गाना चाहती हूं आवाज और खामोशी टकराते गए मगर सपने फिर भी जिंदा है ना ये नामुमकिन सपना लेकिन वो जिंदगी ही क्या जिसमें कोई नामुमकिन सपना ना हो कहते हैं ये जरूरी नहीं कि आप जो चाहोगे जिंदगी में वही पालोगे लेकिन ये तय है कि आप कुछ भी नहीं पा सकते जब तक उसके बारे में सपना नहीं देखोगे यू गॉट टू ड्रीम फर्स्ट यू गॉट टू सी द ड्रीम यू गॉट टू विजुअलाइज द ड्रीम यू गॉट टू एक्ट ऑन द ड्रीम ओनली देन यू विल अचीव इट बहुत लोग होते हैं सोचते हैं अरे मेरे तो मैं तो बीमार हूं मैं कैसे करूंगा इट्स नॉट दैट एट ऑल इफ द ड्रीम इज बिग एनफ द फैक्ट्स डू नॉट काउंट अगर सपना बड़ा है तो हालात क्या हैं वो मैटर नहीं करते और फैक्ट क्या था फैक्ट ये था कि मैं आर्थराइटिक क्रिपल था फैक्ट ये था कि मेरे को हार्ट अटैक हो गया था फैक्ट ये था कि हालत काफी बिगड़ चुकी थी लेकिन सपने ने परवाह नहीं करने दी इट वॉज जस्ट द ड्रीम परवाह ना परवाह ना just a dream just a dream which pulled me out of those problems un sab mushkilon se us sapne ne hi nikala I never allowed this handicap to deter me from pursuing my dreams because ye sapna hi kuch aisa tha ek charitable hospital ka sapna ek charitable hospital hum dekhte hain society mein dekhte hain बहुत कुछ लोग ऐसे होते हैं देयर आर सो मेनी पीपल प्रॉब्लम्स हैं बट दे कांट अफोर्ड टू गेट द ट्रीटमेंट बहुत से लोग होते हैं
And during the 30 years of my profession, medical profession, I have seen some people lose their lives just because of the intricacies of the system, of the bureaucratic system. तो ये एक सपना बड़े साल पहले बनाया था, एक ऐसा अस्पताल जहां मरीज आएगा, इलाज पहले होगा, फिर पूछेंगे कि आप बताइए कौन है। लेकिन लेकिन ऐसा बड़ा सपना क्या बिना पैसे के पूरा हो जाएगा? चैरिटी कहने की तो बात है, बट क्या वो पैसे के बिना हो सकती है? मुन्ना भाई एमबीबीएस में हो सकता है। तो उसके लिए मुझे ये एक रास्ता नजर आया। जब मेरी प्रॉब्लम ठीक हुई, पहले तो जब इसको कंज्यूम करना शुरू किया प्रॉब्लम ठीक हो गई, अदरवाइज ऐसे चलने वाला आदमी चैरिटी क्या करेगा? पहले तो अपनी प्रॉब्लम ठीक करनी थी, वो कैनोडमन ठीक की। और जैसे अभी डॉक्टर रंजन ने बोला कि कार्डियोलॉजिस्ट को ना देखना पड़े, हार्ट अटैक हुआ था आज से 4 साल पहले, पर भी 3 साल से किसी कार्डियोलॉजिस्ट को नहीं देखा और उनकी दवाइयां भी सारी छोड़ दी, उनकी दवाइयां भी सब करनी छोड़ दी। इट हैपन्स ओनली इन एक्शन, ये और कहीं नहीं हो सकता। तो ये सपना, प्रॉब्लम ठीक हो गई, फिर बस लगा कि अब इसमें सपना भी पूरा हो सकता है, तो उसके लिए कुछ करना शुरू किया। पैसा चाहिए, उसके बिना सपना नहीं पूरा होगा, तो उसके लिए फिर क्या करना पड़ेगा? डायमंड बनना पड़ेगा, कंपल्शन है, बनना पड़ेगा। और वो बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? 12 लोग ढूंढने पड़ेंगे, अकेले तो नहीं बन सकते, 12 लोग ढूंढने पड़ेंगे, उनको स्टार एज के लेवल पे पहुंचाना पड़ेगा। तो उसके लिए कुछ अपने दोस्त मित्र करीबी रिश्तेदार, लगभग 15-20 लोगों को सिलेक्ट किया। अब जिंदगी में ऊपर उठाना है तो पहले अपने लोगों के बारे में सोचना चाहिए। अगर वो ना सुने तब दूसरों से बात करो, फर्स्ट गिव देम अ चांस, ताकि वो कल को ये ना कहे अरे मेरे को इसके बारे में बताया क्यों नहीं था। तो लगभग 15-16 लोग चुने और उनको ये बोलना शुरू किया कि आपको स्टार के लेवल पर लेके जाना है। उसके लिए क्या करेंगे? उसके लिए ये करेंगे, आपको अभी कैनोडमा के बारे में, डीएक्सएन के बारे में कुछ मालूम नहीं है, मैं थोड़ा सा सीख गया, मैं आपके लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगा, क्योंकि जिन लोगों को आप जानते हो उनको मैं नहीं जानता। तो आप अपने कुछ लोगों को अपने घरों में मीटिंग में बुलाइए, एंड आई विल कम टू टेल व्हाट दिस प्रोडक्ट इज। 2-4 लोगों से बोलना शुरू किया, 15-16 से पहले 2-3 से कहा, एक बार बोला, 2 बार बोला, 3 बार बोला, 4 बार बोला, 5 बार बोला, 6 बार बोला, लेकिन नहीं थी मेरे पास टाइम नहीं आ रही, मैं तो दफ्तर से आया थक गया हूं, अभी तो मुझे मार्केट में जाना है ये सामान लेने के लिए। उनको छोड़ा, कुछ और लोगों को बोला, डायमंड के लिए 12 लोग चाहिए। और उसके लिए फरवरी 2002 में एक ड्रीम बनाया, फरवरी 2003 ड्रीम, फरवरी 2003 डायमंड स्टेटस। फरवरी 2002 में लोगों से बोलना शुरू किया, उन्होंने नहीं सुनी, कुछ और लोगों को बोला अपने घर में मीटिंग बुलाइए मैं आऊंगा, उन्होंने नहीं सुना, कुछ और लोगों को बोला अपने घर में मीटिंग बुलाइए मैं आऊंगा, नहीं सुना मैं औरों से बोलता चला गया। इस तरह करते करते फरवरी 2003 आ गया और फरवरी 2003 में डायमंड बन गया। लेकिन वो जो पहले 15 लोग थे जिनको स्टार एजेंट के लिए चुना था, उनमें से सिर्फ तीन स्टार एजेंट बने उन 15 में से। लेकिन डायमंड बनने से नहीं रुका, क्योंकि ये टारगेट था, ड्रीम था, डिसीजन था, यू गॉट टू डिसाइड, फर्स्ट यू गॉट टू ड्रीम,
You got to decide, you got to put a date to it, and you got to act. कई लोग दुनिया में मैं तो कुछ कर नहीं सकता जी, मेरी तो किस्मत खराब है, मेरे तो खर्चे नहीं पूरे होते, लेकिन they don't want to act. They daydream. One is dream, one is daydream. वो सिर्फ वो सोते हुए सपने देखते हैं, एक गाड़ी आ गई मेरे पास, नींद पूरी आ रही, सपना टूट गया. सुबह बीवी ने उठा रही, इतनी जल्दी क्यों उठा दिया, तो मैं सपना देखा था, गाड़ी चल रही थी, मरती थी सपने में. लेकिन उसके लिए कोई एक्शन नहीं लेना चाहते. ड्रीम जरूरी है. किसी ने कहा था, ए मैन विदाउट ए ड्रीम इज लाइक ए शिप विदाउट ए रडर. जैसे समुद्र में जहाज होता है, उसका एक रडर होता है जिसकी वजह से उसकी डायरेक्शन चेंज करता है कैप्टन. अगर वो रडर उसमें नहीं है तो हवा जिस तरफ जाती है शिप उसी तरफ मुड़ जाता है. यू कांट चूज योर डायरेक्शन. तो अगर आपको जिंदगी में डायरेक्शन कुछ बनानी है तो उसके लिए पहले कुछ ड्रीम करना होगा, पहले कुछ सोचना होगा कि क्या करना है. ड्रीम लेके फिर उसके बारे में एक्शन तो बाद में लिया जाएगा. पहले ड्रीम होगा तभी एक्शन लिया जाएगा. लेट मी टॉक यू अबाउट दिस ड्रीम, अबाउट माय ड्रीम, हाउ इट हैज चेंज्ड माय लाइफ. ड्रीम चैरिटेबल हॉस्पिटल, उसके लिए एक्शन एक चैरिटेबल ट्रस्ट बना. अबाउट 2 years अगो आई क्रिएटेड ए ट्रस्ट, श्रद्धांजलि चैरिटेबल ट्रस्ट. इट हैज अ लॉन्ग प्रोसेस, इनकम टैक्स रजिस्ट्रेशन एंड दिस एंड दैट. On 21st of December, I had my, for the exemption under Section 80G, I had the final interview with the Commissioner of Income Tax, Patiala. I discussed the project with her. She asked me what are your aims and objectives and this and that. Anyway, it was done. And on the 23rd, on 23rd of December, I got the letter that the exemption under Section 80G is granted. But that's not important. What I'm trying to tell you is that on 27th of December, that Commissioner of Income Tax was signed as a DXN member. That is more important. Now you see, लोग बातें करते डरते हैं कि इतने बड़े आदमी से कैसे बात करेंगे. मैं इतने बड़े लेवल के ऑफिसर के साथ अपनी एक एप्लीकेशन चैरिटेबल ट्रस्ट की एप्लीकेशन के बारे में बात करने गया था तो अंदर से दिल भी ऐसा पता नहीं होगा क्या होगा, मिलेगी नहीं मिलेगी. बट बातों में मैं टटोल रहा था कि डीएक्स के बारे में बात करने का मौका कब मिले. मिल गया. बताया क्यों? क्यों बताया? बिकॉज एवरीबॉडी इज गॉट सम प्रॉब्लम विद अदर हेल्थ प्रॉब्लम्स. डोंट थिंक कि इतने बड़े लेवल के ऑफिसर को मैं उनको ये बोलूंगी आपका बिजनेस करो. Not for that. I can't even expect to do that. But शायद उनको कोई प्रॉब्लम हो, उनके जानने वाले को किसी को प्रॉब्लम हो, just stop it. And after 4 days, and I told her the system के फॉर्म बनना पड़ेगा. And after 4 days, उनको ये भी बोला जी आपको इसके लिए आप औरों को बताइए पैसे के लेने की, आपको तो पैसे की जरूरत नहीं होगी. You don't need to tell for money. But you may be knowing many more people who need get money. You know them, I don't know them. So you talk to them for the product, for the goodness of the product. तो यही कुछ करना है. कोई लंबा जोड़ा काम नहीं है. डीएक्शन में कोई ताम झाम नहीं है. कोई ताम झाम नहीं है. बहुत सोचते हैं बहुत बड़ा काम है. अरे सर सिंपल जाओ, चलते फिरते लोगों से बातें करनी है. You traveling in a bus, you travel in a train. You talk to your co-passenger, everybody's got problems. लेकिन वो होगा तभी अगर आपका कुछ dream होगा. अगर आपका कुछ dream नहीं होगा तो आप लोगों से बात करने में हिचकिचाहट करोगे. You will hesitate. But when you make a dream to do something in life, you will start doing, taking some actions. एक बार क्या हुआ,
एक छोटा बच्चा अखबार लेके जो सुबह ही पिताजी के पास आया, बहुत खुश, पिताजी माय नेम इन टुडेज़ न्यूज़पेपर देयर इज मेंशन ऑफ मी, मेरे बारे में छपा है। पिताजी ने सारी अखबार देखी, कोई फोटो नहीं, कोई नाम नहीं। अरे वे कहां है पिताजी, ये देखो लिखा हुआ है इंडिया की आबादी 100 करोड़ हो गई है, मैं उनमें से एक हूं। अरे यू जस्ट वॉन्ट टू एग्जिस्ट और यू वॉन्ट टू लिव अ लाइफ, टू लिव अ लाइफ यू गॉट हैव अ ड्रीम, टू एग्जिस्ट यू डोंट नीड एनी ड्रीम्स। वो तो जो रोज का काम काज हो रहा है चल जाएगा, रोज की रोटी खानी है, अपने सुबह 9 से 5 दफ्तर जाना है, बिजनेस से जाना है, हो जाएगा। बट टू लिव अ लाइफ यू गॉट टू डू समथिंग डिफरेंट, हटके करना पड़ेगा। अगर अपनी पहचान बनानी है तो कुछ हटके करना पड़ेगा। आज से 3-4 साल पहले ये पूरे इंडिया के कोने कोने में कौन डॉक्टर नीलेश को जानता था, कौन डॉक्टर रंजन को जानता था, कौन डॉक्टर रंगनाथ नायक को जानता था, कौन परवाना को जानता था? परवाना शम्मा जली तो जला परवाना Now what is the dream? Dream क्या होता है? वो क्या बोला नहीं होता है? Dream वो नहीं होता। Dream तो वो होता है जो आपको सोने ना दे। क्या बात? जो सोने ना दे आपको, वो dream होता है। कि घर के सारे आदमी सो रहे हैं, लेकिन आपको नींद नहीं आ रही है। वो ड्रीम है, ए बर्निंग डिजायर इन लाइफ, कुछ कर गुजरने की तमन्ना, कुछ हटके करने की तमन्ना। एक बार सुकरात, एक बहुत बड़े फिलोसोफर हुए हैं सोक्रेटिस, उनके एक शिष्य ने, प्यूपल ने उनसे पूछा कि ये जो आप ड्रीम्स ड्रीम्स की बात करते हैं, तो बर्निंग डिजायर ये क्या होता है, व्हाट इज दिस? तो उन्होंने बोला, जानना चाहते हो? हाँ जी। शोल्डर पे हाथ रखा, चलते गए चलते गए चलते गए, जंगल में गए, एक छोटी सी नदी चल रही थी, नदी के बीच में गए, पानी इधर तक आया, पानी यहां तक पहुंच गया, पानी जब यहां तक पहुंचा तो उन्होंने शोल्डर पकड़ा था, उसको दबा के नीचे किया, जोर लगा के उसको पानी के नीचे कर दिया। पहले तो उसको लगा कि गुरु जी मजाक कर रहे, पड़ा रहा। पर जब उनको लगा 15-20 सेकंड गुजर गए, आधा मिनट गुजर गया, सांस आना मुश्किल हो गया, उठाओ नहीं, उन्होंने दबा के रखा। देन ही यूज्ड ऑल हिज पावर, टांग ये वो, और छुड़ा के बाहर आ गया। मरता क्या ना करता, तो वो पूछने लगा सॉक्रेटिस से, मैंने तो आपसे सिर्फ इतनी बात पूछी थी कि ड्रीम क्या होता है, एंड यू वांट यू टू किल मी फॉर दैट? सॉक्रेटिस इज अ ग्रेट मैन, ए लर्नड मैन, एन इंटेलिजेंट फिलोसोफर। उन्होंने पूछा, व्हेन यू वर अंडर द वाटर व्हाट वाज योर बर्निंग डिजायर? ही सेड, एक ही डिजायर थी कि मुझे एक सांस लेना है। तो इसे उस एक सांस के लिए तुमने अपना पूरा जोर लगा दिया और मेरा वो छुड़ा लिया मेरे से। ये बर्निंग डिजायर, जिंदगी में भी कुछ ऐसी बर्निंग डिजायर हो तभी आप रोज के झमेलों से बाहर निकलोगे। अदरवाइज The problems of life will keep you bogged down. वो आपको नीचे दबा के रखेंगी। अगर burning desire है, तभी आप उनसे बाहर निकलोगे। तो पहले तो आपको जिंदगी में एक ये burning desire बनानी पड़ेगी। वो बना के फिर सोचना पड़ेगा कि उसको पूरा कैसा करना है। उसको करने में कई लोग जिनको लगता है नहीं नहीं ये तो बहुत बड़ा सपना है, ये तो बड़ा काम है, ये तो नहीं हो सकता, मैं फेल हो जाऊंगा। बट
To be successful in life, you've got to risk failures. If you don't take the risk of failures, probably you will never succeed in life. एक कोई इंसान स्कूटर चलाना सीखता है अगर वो स्कूटर के एक्सीडेंट से डर जाए कि कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए तो वो कभी नहीं सीखेगा स्कूटर चलाएगा एक दो बार एक्सीडेंट इधर उधर टकराएगा छोटे मोटे एक्सीडेंट होंगे उसके बाद तो फिर वो हाथ चला के भी छोड़ लेता है चला लेता है हाथ छोड़ के भी चला लेता है बट रिस्क पहले लेनी पड़ती है फर्स्ट यू गॉट टू टेक रिस्क यू गॉट टू रिस्क फेलियर ड्रीम को डिफाइन करने के बाद यू गॉट टू राइट इट डाउन ये नहीं कि भाई मैं बहुत इंटेलिजेंट हूं मेरे दिमाग में है यू गॉट टू राइट इट डाउन क्लियरली ऑन ए पीस ऑफ पेपर एंड रीड इट मॉर्निंग एंड इवनिंग सुबह और शाम उसको पढ़ना है कि मेरा जिंदगी का लक्ष्य क्या है अगर आप उसको नहीं पढ़ोगे तो भूल जाओगे यू विल फॉरगेट योर ड्रीम्स बहुत सारे काम याद आ जाएंगे किसी की पार्टी याद आ जाएगी किसी के बर्थडे पार्टी याद आ जाएगी किसी की शादी याद आ जाएगी किसी दोस्त के साथ मूवी देखना याद आ जाएगा बट आपको ड्रीम भूल जाएंगे लेकिन वो तभी होगा अगर सुबह शाम वो आपके चेहरे के सामने रहेगा तो यू गॉट टू विजुअलाइज इट जो आपका ड्रीम है उसको लिख के यू गॉट टू विजुअलाइज इट विजन होना चाहिए कुछ विजन क्या होता है व्हाट इज विजन कुछ तो कहते हैं वो तो देखना नो विजन इज द आर्ट ऑफ सीइंग थिंग्स व्हिच अदर्स डोंट सी विजन वो चीज होती है जो दूसरों को नजर नहीं आता द आर्ट ऑफ सीइंग थिंग्स व्हिच अदर्स डोंट सी यू गॉट टू पुट इट डाउन ऑन ए पीस ऑफ पेपर रीड इट मॉर्निंग एंड इवनिंग अगर ये ट्रू स्टोरी है इसकी विजुअलाइजेशन की पावर क्या है एक कोरियन वॉर में देयर वाज अ सोल्जर मिस्टर बिल ही वाज इंजर्ड इन द वॉर ही हैड ए कंप्लीट पैरालिसिस ऑफ द बॉडी क्वाड्रिप्लेजिया बोलते हैं पूरा बॉडी गर्दन से नीचे पूरा पैरालाइज था ही वाज ऑन द बेड लाइंग ऑन द बेड उनको एक जिंदगी में उनको एक तमन्ना थी टाइपिंग करने की बट कभी करने का मौका नहीं मिला नाउ ही थॉट कि अभी बिस्तर पे तो पड़ा हुआ हूं इसके बारे में कुछ करता हूं व्हाट ही डिड उन्होंने हॉस्पिटल वालों से कह के जो टाइपिंग की कीबोर्ड होती है द कीबोर्ड ही गॉट इट प्रिंटेड ऑन ए पीस ऑफ पेपर एंड पुट इट इन फ्रंट ऑफ हिम पर कागज के ऊपर कीबोर्ड प्रिंट करके कागज लगा दिया ही वॉज पैरालाइज्ड ही वॉज टाइपिंग इन हिज माइंड सारे कीबोर्ड की एक एक उन्होंने कीज एक एक वर्ड उन्होंने दिमाग में मेमोराइज की विजुअलाइज की एंड ही वाज टाइपिंग इन हिज ब्रेन इन हिज माइंड फॉर अबाउट 3-4 months ही वाज डूइंग दैट थ्रू द डे 3-4 hours एवरी डे जस्ट सीइंग दैट कीबोर्ड एंड टाइपिंग इन हिज माइंड आफ्टर सम मंथ्स ही बिकेम ऑलराइट ही गॉट अ चांस To sit on a typewriter. He touched the typewriter for the first time. And his speed was 55 words per minute. It's a true story. Power of visualization. Once, two football ki team chuni gayi. One team was taken into the football ground. 4 hours every day, they were practicing penalty kicks, penalty shootouts. 4 hours every day. Another team, 11 players, they were made to sit in a room. एक बंद कमरे में उनको बिठा दिया गया और उनको बोला गया अपने मन में सोचो कि वो गोल है आप किक मार रहे हो they were only thinking penalty shootouts. And the other team was practicing on the ground 4 hours every day. It went on for 3 months. Aur 3 mahine ke baad the contest was there. And the team
who was relaxing in the room for 3 months, they scored more goals. That's the power of visualization. ये होगा तभी अगर पहले dream होगा तो. I'll cut it short. I'll tell you another true story. अगर power dreams की power है, तो वो क्या कर सकती है? अगर आप उसके लिए कुछ करना चाहो तो. In US, एक 10 साल का लड़का था, उसका एक्सीडेंट हो गया. उस लड़के का एक्सीडेंट हो गया, स्पाइनल कॉर्ड इंजरी हो गई, बैकबोन की इंजरी हो गई, बोथ लेग्स आर पैरालाइज्ड एंड ही वाज कन्फाइंड टू द व्हीलचेयर. दैट चाइल्ड ही हैड अ ड्रीम टू बिकम ए प्रोफेशनल फुटबॉलर. बिफोर द एक्सीडेंट वो फुटबॉल खेला करता था, स्कूल में खेला करता था, बट एक्सीडेंट हो गया, व्हीलचेयर में हो गया, बिस्तर में पड़ गया, लेग्स वर पैरालाइज्ड, हिज ड्रीम्स वर शैटर्ड. उसको लगा लाइफ खत्म हो गई. ही जस्ट यूज्ड टू वॉच टेलीविजन, ही जस्ट यूज्ड टू वॉच द मैचेस ऑन द टेलीविजन. एक बार सुपर लीग का मैच था, हिज फेवरेट प्लेयर मिस्टर थॉमस, थॉमस ब्राउन, उनका फेमस, उनका फेवरेट प्लेयर था, जो कि एट दैट टाइम, दिस इज अ स्टोरी ऑफ द मिड 1960s, उनका फेवरेट प्लेयर मिस्टर थॉमस ब्राउन, जो कि अमेरिकन फुटबॉल हिस्ट्री का सबसे ग्रेटेस्ट प्लेयर था, ऑल द रिकॉर्ड वर इन हिज नेम. उस दिन फाइनल मैच था सुपर लीग. दिस चाइल्ड ही वेंट टू सी द मैच अलोंग विद हिज फादर. ही वाज टेकन इन हिज क्रचेस, वो पैरों में जो लोहे के सरिये बांधे होते हैं. He was made to sit on the chair where the players go to the dressing room. The team in which Thomas Brown was playing won the match. Match jeet gaye wo. Thomas Brown ne 2 goal kiye. Jab dressing room mein team wapas ja rahi thi, Thomas Brown udhar se guzre. This child autograph book uske samne ki. Autograph book. Thomas Brown, little headstrong, seeing this child, crippled child, didn't pay any attention. आगे निकल गए. बच्चे ने आवाज मारी पीछे से, Mr. Brown, you are the greatest player in American football history. ये बात सुन के थॉमस ब्राउन वापस आए, उसकी ऑटोग्राफ बुक ली, ऑटोग्राफ दिए. And when he was giving the autograph, that child said, that crippled child said, one day I am going to break all your records. A child with paralysis, paraplegia. One day he says, I'm going to break all your records. उस दिन के बाद उस बच्चे ने अपने लॉन में व्हीलचेयर को गिरा के, he started crawling on his elbows. दीवार के पास आके, he used to crawl. There's a fence, iron fence. He used to crawl, come to the upright position. जब देखता था पैर नीचे लगे, no sensation. Feet touching the ground, he used to see. The feet are touching the ground. हाथ छोड़ दिए, he fell down, गिर गया, फिर ऊपर उठा, पैर लग रहे हैं, छोड़ दिया, फिर गिर गया, on and on and on and on and on, 3-4 घंटे every day, every couple of months, sensation started coming back, पैरों में sensation वापस आने लगी, physiotherapy start हुई, चलना शुरू किया, दौड़ना शुरू किया. He joined the football team. He started playing. And he started playing and he started participating in the matches. He grew up and he became the greatest player in American football history. And he broke all the records of Mr. Thomas Brown. That was his dream. His name is O.J. Simpson. O.J. Simpson. Once I read this story and one of his quotations which gave me, it rekindled my desire.
His quotation gave me a lot of courage. Mr. O.J. Simpson, he wrote, "The day you take complete responsibility for your life, the day you stop making any excuses, that is the day you start to the top." No, you got to take the control of your life. Problems don't matter. Facts do not count if the dream is big enough. So guys, you all want to go ground? Yes! Okay, then have the courage to dream big. Have the courage to visualize your dream and have the courage to take action. Go ground!